सैमसंग मोबाइल का वॉल्यूम कभी भी अगर ना काम करे तो आप अपना सेटिंग में चल जाएं। सेटिंग में जाने के बाद साउंड में जाएं। साउंड में जाने के बाद देखिएगा साउंड में है ना, फिर थोड़ा सा ऊपर करिए, फिर यहाँ पर वॉल्यूम में जाइएगा। वॉल्यूम में जाने के बाद देखिएगा ये सबका फुल होना चाहिए, कम होना नहीं। कम होने से दिक्कत होता है।